दोस्तों धरती पर जितनी भी चीजें हैं उन सभी की अपनी अपनी आवाज होती है या फिर उसे बजाने पर कुछ ना कुछ उसकी आवाज निकलती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो हमारा ब्रह्मांड है या फिर जितने भी ग्रह है, क्या उनकी कभी कोई आवाज हो सकती है या उनमें से किसी तरह की आवाजें निकलती है कि नहीं। लेकिन दोस्तों नासा ने अब हर एक प्लेनेट की आवाज को रिकॉर्ड कर लिया है और ये बात तो आप जानते ही होंगे कि स्पेस के अंदर कोई भी आवाज सुनाई नहीं देती। लेकिन ये जो आवाजें हैं ये हर प्लेनेट से निकलने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्लाज्मा वेव्स है, जिन्हें कि नासा के सैटेलाइट्स ने रिकॉर्ड कर लिया और उन्हें साउंड वेव्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया।